अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम फैसल है और आप देख रहे हैं ऑल अबाउट इलेक्ट्रिसिटी यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे डीफ्रोस्टिंग टाइमर के बारे में, जो कि नो फ्रोस्ट रेफ्रिजरेटर में लगा हुआ होता है। आज हम इसके कनेक्शन पर फोकस करेंगे। इसके जो 4 पॉइंट होते हैं वो कहाँ पर यूज़ होते हैं और ये काम क्या करता है, उससे पहले हम ये जान लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो HVAC से मुतल्लिक आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, इसका जो बेसिक काम होता है वो कंप्रेसर और हीटर को कंट्रोल करना होता है। कंप्रेसर को मैक्सिमम 6 से 8 घंटे ये ऑन करता है और उसके बाद ये हीटर को ऑन करवाता है मैक्सिमम 25 से 30 मिनट। फिर ऐसे ही ये चलता रहता है। कंप्रेसर को ऑन कराता है 6 से 8 घंटे, उसके बाद फिर हीटर को ऑन करवाता है 25 से 30 मिनट। जब हीटर ऑन होता है तो 20 से 25 मिनट कंप्रेसर जो है वो रिलैक्स करता है। ये इसका काम है। तो अब हम आते हैं इसके कनेक्शन की तरफ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर इसके 4 पॉइंट हैं। एक पॉइंट जो है वो हमारा ऊपर है, 2 नीचे, 3 4, ये हमारे जो है वो इसके पॉइंट है। इनको बताऊंगा मैं आपको कि ये क्यों और कहाँ पे लगते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊं कि इसके 4 ही पॉइंट्स होते हैं। यहाँ पर आप कोई कॉपी पे लिख लें या अपने जहन में सेट कर लें कि ये 4 पॉइंट जो हैं वो कहाँ कहाँ पर लगते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, 1 और 3 जो पॉइंट है ये हमारा, यहाँ पर हमारी न्यूट्रल फेस लगेगी, जो कि यहाँ पर कॉइल मौजूद होता है उसको चलाती है। अभी तो ये चल नहीं रहा, जब ये न्यूट्रल फेस देंगे तो ये कॉइल जो है वो चलना स्टार्ट हो जाएगा। 1 और 3 पर हमारी लगेगी न्यूट्रल फेस, जो कि हमारे मेन कनेक्शन है। 1 और 3 जो कि हमारे कॉइल को ऑन करवाएगी। तो अब बाकी बचे हमारे पास 2 और 4। 2 जो है वो हमारा हीटर का है और 4 जो है वो हमारा जो है वो कंप्रेसर का है। मतलब 2 नंबर पर जो आप अपनी हीटर की लगाएंगे, इस यहाँ पर आपको इसकी न्यूट्रल तो मिल जाएगी, आपने यहाँ पर फेस देना है। और 4 नंबर पर भी जो है वो न्यूट्रल हमारी डायरेक्ट मिल जाएगी, तो 4 नंबर पे भी हमने फेस देना है। बाकी आपका यहाँ पर सर्किट कंप्लीट हो गया। तो एक दफ़ा फिर रिपीट करता हूँ, 1 और 3 पर आपने न्यूट्रल फेस देनी है, जो कि हमारे कॉइल को ऑन करवाएगी। 2 नंबर पे है जो वो हमारी हीटर की है, और 4 नंबर पर जो हमारी है वो कंप्रेसर की है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी है। तो फ्रेंड्स, आज गला ख़राब था, जिसकी वजह से आवाज़ थोड़ी सी सही नहीं आ रही, उसके लिए सॉरी। तो फ्रेंड्स, आपको समझ लग गई होगी कि जब कंप्रेसर ऑन होता है तो हीटर ऑफ हो जाता है, जब हीटर ऑन होता है तो कंप्रेसर ऑफ हो जाता है। टाइमिंग ये है कंप्रेसर की, कंप्रेसर 6 से 8 घंटे चलता है और हीटर जो है वो 20 से 25 मिनट चलता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है, इसको लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल पर न्यू है, इसको सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।